हेलो फूडीज, स्वाद खजाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं पल्लवी। आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा, वो भी माइक्रोवेव में। ये जस्ट 5 मिनट में बन जाता है झटपट। इस पिज़्ज़ा को बनाने के लिए हम गेहूं के आटे का यूज़ करेंगे और इसकी जगह हम दही का यूज़ करेंगे, यानी काफ़ी हेल्दी वे से हम ये बनाने जा रहे हैं। तो इस पिज़्ज़ा को आप सभी फैमिली मेम्बर्स के साथ एंजॉय कर सकते हो। तो चलो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलो पहले इस रेसिपी की सामग्री देख लेते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने गेहूं का आटा लिया है 1 कप, आधा कप हमने दही लिया है, ऑलिव ऑयल लिया है, ऑलिव ऑयल की जगह आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, नमक लिया है, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और शक्कर, मोज़रेला चीज लिया है हमने श्रेडेड, ओरेगानो, टोमेटो सॉस, पिज़्ज़ा सॉस और चिली फ्लेक्स। और सब्जियों में हमने कटे हुए ओनियन, कैप्सिकम, बेबी कॉर्न, स्वीट कॉर्न और हमने टोमेटोज लिए हैं। सबसे पहले हम पिज़्ज़ा का बेस बना लेंगे। इसके लिए हमने एक माइक्रोवेव से प्लेट ली है, उसमें हम 1 कप गेहूं का आटा डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल दे रहे हैं हम, बेकिंग पाउडर डाल दिए हैं और अभी बेकिंग सोडा डाल दे रहे हैं। थोड़ी सी अभी हम शक्कर डाल देंगे इसमें। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें दही डालेंगे और अच्छे से इसे गूंद लेना है हमें। हमने ये घर का दही बना हुआ यूज़ कर रहे हैं, ये ज़्यादा खट्टा नहीं है। ये दही है, ईस्ट का काम करता है और इस पिज़्ज़ा के बेस में इसका बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आता है और ये रिएक्शन करता है बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर से। देखिए अभी हम इसमें ऑलिव ऑयल थोड़ा डालेंगे और अच्छे से गूंथ लेंगे। एकदम स्मूथ हमें डो बनाना है और हाथों की मदद से हमें इसे स्प्रेड कर लेना है। थोड़ा सा तेल ऊपर से डालेंगे। प्लेट को भी अच्छे से हमने तेल लगा लिया है। इसे अभी हम पिज़्ज़ा बेस के शेप में अच्छे से गोल गोल करके हम इसे स्प्रेड कर देंगे। देखिए कुछ इस तरह से। अभी हम एक फोक लेंगे और इसके सहायता से हमें पिज़्ज़ा बेस पे सभी जगह छेद कर लेने हैं, कुछ इस तरह से। देखिए सब जगह पे हमने छेद कर दे रहे हैं। इसकी वजह से जब हम पिज़्ज़ा बेस को कुक करेंगे तो ये फूलेगा नहीं। तो देखिए अभी इस पिज़्ज़ा बेस को हमें प्री कुक करना है। हमें इसे माइक्रोवेव में रखना है करीब 2 मिनट के लिए। देखिए 2 मिनट के बाद ये जो पिज़्ज़ा बेस है तैयार हो गया है। अभी नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। इस पिज़्ज़ा बेस को हम पहले पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे, यानी स्प्रेड कर देंगे अच्छे तरह से। ये होममेड पिज़्ज़ा सॉस है, इसका रेसिपी मैं जल्दी शेयर करूंगी आपके साथ। ये होममेड टोमेटो सॉस है, वो हम इसमें स्प्रेड करेंगे। इसका रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर किया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अभी देखिए कटी हुई सब्जियां हम इसमें डालेंगे, कैप्सिकम, ओनियन, बेबी कॉर्न और स्वीट कॉर्न, टोमेटोज। हमने सभी अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर दिया है। अभी हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे और ओरेगानो डाल दे रहे हैं। अभी हम श्रेडेड मोज़रेला चीज है वो हम डालेंगे। अगर आप ज़्यादा चीज़ी पिज़्ज़ा पसंद करते हैं तो सॉसेस लगाने के बाद आप चीज़ स्प्रेड कीजिए और फिर इसके ऊपर आप वेजिटेबल्स डाल दीजिए। तो चलिए अभी इस पिज़्ज़ा को हम माइक्रोवेव में रखेंगे करीब 3 मिनट के लिए। अभी देखिए 3 मिनट के बाद ये जो पिज़्ज़ा है हमारा तैयार है। इसे हम कट कर लेते हैं। मनचाहे शेप में कट कीजिए और एंजॉय कीजिए। देखिए हमारा जो पिज़्ज़ा है 5 मिनट में तैयार है। तो चलिए फिर इस माइक्रोवेव पिज़्ज़ा को झटपट 5 मिनट में घर में बनाइए और एंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इसे खाने के लिए आपको बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, यानी कहने का तात्पर्य है स्टे होम स्टे सेफ। तो चलो फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ स्वाद खजाना के किचन में। तब तक के लिए बाय, थैंक यू, टेक केयर।